हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं अनुष्का और आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं मेरी कुछ प्रोडक्ट्स जो मैंने मॉम्सको की वेबसाइट से ₹1 का सर्वे फिल करके परचेज़ किए हैं। सो लेट्स सी, देखते हैं मैंने कौन कौन से प्रोडक्ट परचेज़ किए हैं। आप भी ये प्रोडक्ट परचेज़ कर सकते हैं मॉम्सको की वेबसाइट से ₹1 का सर्वे फिल करके। सो ये है मेरा फर्स्ट प्रोडक्ट, नेचुरल विटामिन सी फेस टोनर, जिसकी प्राइस है ₹226। और ये है मेरा सेकेंड प्रोडक्ट जिसकी प्राइस है ₹298, नेचुरल हाइड्रेटिंग फेस मिस्ट। और ये है मेरा लास्ट प्रोडक्ट, विटामिन सी फेस वॉश, जिसकी प्राइस है ₹249 और ये मुझे बिल्कुल फ्री मिला है।